हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कैफ़े स्टाइल ओरियो कोल्ड कॉफ़ी की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। आई होप आपको पसंद आएगी। चलते हैं रसोई के अंदर, देख लेते हैं कैसे बनती है। सबसे पहले ओरियो को डाल देंगे अपने क्रीम समेत जाल के अंदर। इसमें एक चॉकलेट भी डाल देंगे और सीधा यहाँ पर चीनी डाल देंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। तो यहाँ पर मैंने चीनी ऐड कर दी है, कॉफ़ी के पाउच भी ऐड कर दिए हैं 3। अब यहाँ पर दूध ऐड कर देंगे 2 गिलास, साथ ही चॉकलेट सिरप ऐड कर देंगे, आइसक्रीम भी ऐड कर देंगे। आइसक्रीम ऐड करने के बाद आइस क्यूब डाल देंगे और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। अब यहाँ पे कोट कर लेंगे चॉकलेट सिरप से अपने गिलास को। अब यहाँ पर डाल देंगे सीधा अपनी कोल्ड कॉफ़ी। तो यहाँ पर सीधा बिस्किट और मैंने आइसक्रीम से गार्निश कर ली है। माशाल्लाह, अगर आपको इसकी पूरी वीडियो देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।